तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की ये वीडियो देखो, फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। लेट्स गो। गली गली से गुजरूंगी मैं तो रहना खिड़की खोले माही। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में तो हद ही कर दी। टेंपल रन, मेट्रो रन, सभी की फटी पड़ी है, कहीं बम ना हो। ऐसा काम करो सब घबरा जाए। कोई इसका फोन चुरा लो यार, अगली बार ऐसी वीडियो नहीं आनी चाहिए।